ये है गाजियाबाद का स्टेशन। ये है गाजियाबाद टू दिल्ली का लोकल ट्रेन। देख लीजिए इधर खड़ी है 6 प्लेटफॉर्म नंबर पर और ये है प्लेटफॉर्म नंबर 5। मैं जा रहा हूँ दिल्ली, गाजियाबाद से दिल्ली। ये आ जाएंगे इधर। और ये इंडियन रेलवे। देख इधर बाहर ट्रेन मोदी जी मोदी चौकी होगा। ये देखिए कितना सुनहरा दृश्य है। शाम होने को आई है, लगभग शाम हो गई है।